सो है गाइस, अगर आप भी अपनी टाइपिंग को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, वह भी गेम खेलकर सिंपली टाइपिंग करना दोस्तों आपको बोरिंग लगता है, तो दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि आप गेम खेलकर अपनी टाइपिंग को अच्छा इंक्रीज़ कर सकते हैं। हमारे कई भाई लोग कहते हैं कि भाई हमारे पास तो लैपटॉप नहीं है, पर दोस्तों आप इस गेम को लैपटॉप और फ़ोन दोनों में मल्टीपल खेल सकते हैं। तो दोस्तों आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आप इस गेम को इंटरेस्ट के साथ खेलेंगे तो दोस्तों आपकी स्पीड श्योर बढ़ेगी। तो दोस्तों इस गेम के बारे में हम लास्ट में बताएंगे कि आपको यह कहाँ मिलेगा। तब तक दोस्तों इसको देख लीजिए ये कैसे क्या काम करता है, इससे आप अपनी टाइपिंग को कैसे अच्छी खासी इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इस गेम को डाउनलोड करना है तो दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाना है, जिसका लिंक हम आपको कमेंट बॉक्स में दिला देंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।